सो हाय गाइस, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। सो गाइस, आज के ब्लॉग में आपको मैं दिखा रहा हूँ कौन कौन से नाट गा रहा है। ये आ गया ट्रैक्टर, फोर्ड। ये फोर्ड है, देखो गाइस। ये फोर्ड बढ़िया लग रहा है। फोर्ड ले लिया, चलो फोर्ड सही था, बढ़िया लग रहा था। ये पीछे टूटा बेटे उठाया, इसको ऊपर करूँगा अभी, देखना। ये ऊपर करा, अब मैं इसको चलाऊँगा, देखना चल रहा है। इसका इंटीरियर को अच्छा नहीं लगता, इसका अच्छा नहीं लगता इंटीरियर, क्योंकि इसके इंटीरियर में वाइट वाइट मीटर्स एंड एग्जॉस्ट वगैरह है ना, ये सब एक ही रंग के हैं। इसका मीटर भी ब्लैक है, जैसे उसका है वाइट वाले ट्रैक्टर का मीटर वाइट है। देखो हम जा रहे हैं अंदर से, मैं दिखा रहा हूँ आपको कैसा लगता है चलते हुए ट्रैक्टर। आपको मैं दिखा रहा हूँ अंदर से फोर्ड कैसा है, कैसा लगता है चलते हुए। ठीक लगता है चलते हुए। यहाँ से मुड़ जाना, आगे से कट लेना हमको। बाहर से भी दिखाऊंगा आपको मैं अभी थोड़ी देर में। सीधा जा रहा हूँ, यहाँ से कट लेना है साइड में। चलो ये पलट जाता है क्योंकि इसमें वेट नहीं है। वहाँ पे जाके हमको खेती करनी है। पीछे कौन सा रूटावेटर मैं लेके आया हूँ, उसको चलाना है। वहाँ पे पूरी खेती करनी है। देखो ऐसे बहुत उछलता है ट्रैक्टर। ये रूटावेटर कहीं लगा, ये देखो फिर लग गया रूटावेटर, फिर उछल गया। अब ये देखो, अभी साइन आ गया, साइन के हिसाब से अब से ट्रैक्टर के लेके जाने हैं। देखो इतने से पैच पे ये कूद रहा है, ऐसे ट्रैक्टर कोई नहीं कूदता। ये देखो अब मैं नहीं ले रहा वाला, कूद रहा है। अब मैं नया देख रहा हूँ, अब कौन सा लो। अब मैंने मैसी ले लिया, मैसी को देख रहा हूँ। मैसी भाग ही नहीं रहा, मैसी चल ही नहीं रहा फर्स्ट गियर में। मैं हैंडल मोड़ रहा हूँ, हैंडल भी मुड़ रहा है, मैसी चल ही नहीं रहा फर्स्ट गियर में। फोर्ड का जो इंटीरियर है एकदम जैसे मैसी और फोर्ड अंदर चला रहा है। ये फोर्ड भी उछलता है और फोर्ड अंदर से एक जैसे। ये देखो अब खेतों में से लेके जाना पड़ेगा। ये कुछ नहीं दिख रहा अब, ये देखो बस अब दिखने लगा। ये कम उछलता है, ये देखो ये पैच में इतना कम उछला। पिछले वाला फोर्ड तो पूरा उछल जाता है। ये देखो ये भारी बहुत है। ये देखो ये टायर देखो इसके कैसे हिल रहे हैं। हैंडल अभी भी मैंने मोड़ा था, फिर भी इसके गिर गए टायर हिल गए। इसका हैंडल नहीं मुड़ता, हम जो सा हैंडल मोड़ते हैं ना, ये देखो फिर उछल जाए। इसका हैंडल नहीं मुड़ता, हम जो सा हैंडल मोड़ते हैं तो वो पूरा हैंडल मुड़ता है ना। मैं मोड़ता हूँ हैंडल तो पूरा हैंडल मुड़ता है। इसमें नहीं दिखाता, कोई और गेम में दिखा देता सारी गेमों पर, इसमें नहीं दिखाता हैंडल। जैसे मैंने पीछे देखो, मैंने हैंडल मुड़ा नहीं इसका, मैं फिर मोड़ता हूँ। ये देखो ये देखो मैंने फिर मोड़ा, देखो मुड़ा नहीं, क्योंकि इस ट्रैक्टर में दिक्कत है, इस गेम में दिक्कत है, क्योंकि इसका टायर नहीं मुड़ता। देखो एरो के हिसाब से जाना है। देखो ट्रैक्टर कैसे उछल रहा है, मैंने आपको बाहर से दिखाया अभी। ये मुड़ गया, इसको मोड़ने में बहुत दिक्कत होती है। देखो ये देखो कितना उछल रहा है, भारी बहुत है ना। यहाँ पे हमको ट्रैक्टर लगाना है, ये वाइट वाला ट्रैक्टर। मैंने इस बार वाइट वाला ले लिया, बहुत बोर हो गए ब्लू ट्रैक्टर चला के। वाइट का भी थोड़ा एक्सपीरियंस कर लें। वाइट का मैंने उठाया, वाइट का लगा है कुछ। ये उठाऊँगा, ये अटकाने और पीछे करना, कुछ ज़्यादा पीछे होगा, अब आगे करूँगा। पर एक ना अभी भी नहीं हुआ, और पीछे करता हूँ मैं। फिर हो गया ज़्यादा पीछे, ये अटकेगा ही नहीं गाइस। पीछे करना, ज़्यादा पीछे हो रहा है। ये देखो आपके सामने हैंडल मोड़ के मैंने पीछे करा, ये देखो अटक ही नहीं रहा। ये देखो हैंडल भी मोड़ रहा हूँ तो भी नहीं अटक रहा। अब अटका, अब अटके। अंदर से इसका बेकार है, तो इसका मीटर ही बेकार है। इसका एग्जॉस्ट बड़ा ऊंचा है, बहुत बड़ा एग्जॉस्ट है इसका इंटीरियर बेकार सा लगता है। वो उछल रहा है ना, पूरा हिल गया है, पूरा ट्रैक्टर हिल गया है, हिल रहा है। ये देखो ये भी बहुत फोर्ड की तरह बहुत ही हिलता है। गाइस से आगे जा रहा है, वहाँ पे हमको खेती करनी है। जो सा पीछे मैं कल्टीवेटर लेके आया हूँ, उसको मैंने यहाँ पे चलाना है। ये देखो फिर उछल गया। यहाँ पे हमको पूरा ये जो सी लाइन दिख रही है आपको, इस लाइन के अंदर हमको खेती करनी है। ये देखो अंदर मैं कर रहा हूँ, अभी बाहर लेके गया तो फिर ट्रैक्टर फिर डिस्क्वालीफाइड हो जाएंगे हम गेम से। देखो
अंदर लेके गया हूँ। ये देखो अभी अपने आप बाहर आ गया ट्रैक्टर, ब्रेक नहीं लगी इसकी, मैं मोड़ रहा हूँ। सो गाइस आज के लिए मिलते इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट व्लॉग में। थैंक यू सो मच, बाय। लाइक